कोशिश करता हूँ, फिर देखेंगे इसका क्या प्रतिक्रिया होता है। पकड़ लिया मैं। दोस्तों आप देख रहे हैं सुंदर नेचर ऑफ। देखिए ये क्या प्रतिक्रिया करेगा अभी, वही हम देखेंगे। तो इसको मैं थोड़ा हाथ से छू के देखता हूँ। मैं फिर से इसको छूता हूँ। फिर से इसको छूता हूँ। देखिए यहाँ पर ये पहुंचा हुआ है, तो मैं इसको थोड़ा सा हाथ में पकड़ने की कोशिश किया, लेकिन वो भाग चुका है। एक फ्रॉग यहाँ पे है, एक फ्रॉग यहाँ पे है। देखिए कितना इजी बैठा हुआ है। और थोड़ा सा मैं इसको पकड़ने की कोशिश करता हूँ, देखेंगे इसका क्या प्रतिक्रिया होता है। इसको पानी में डाल के फिर से देखता हूँ। देखिए दोस्तों तैर के ये यहाँ पर पहुँच चुका है। तो मैं यहाँ इसको देखिए, एक फ्रॉग यहाँ पे है और दूसरा यहाँ पे है। बहुत बेहतरीन है दोस्तों। वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। ओके दोस्तों, सुंदर नेचर देखने के लिए धन्यवाद।